मेरे जिंदगी में खुशियाँ और सपनों के कोई जगह नहीं है। ये मेरे नसीब में ही नहीं है। खुशियाँ और सपने आते जरूर है, मगर एक हवा का झोंका पल में से उड़ा ले जाता है। कहते हैं हर इंसान की किस्मत में कुछ न कुछ लिखा जरूर होता है। किसी के हिस्से में खुशियाँ होती है तो किसी के हिस्से में दर्द। मेरे हिस्से में दर्द आया और वो इतना गहरा है कि मुस्कुराने की कोशिश भी भारी लगती है। हाँ, कभी कभी लगता है कि सब ठीक हो जाएगा, सब बदल जाएगा, मगर वो सब बस एक पल का धोखा होता है। खुशी आती जरूर है, सपने सजते जरूर है, मगर जैसे कोई हल्की सी हवा आए और पल भर में सब कुछ उड़ा ले जाए। मेरी जिंदगी भी बिल्कुल वैसे ही है। हर बार जब मैंने कुछ अच्छा चाहा, जब मैंने किसी अपने के साथ कुछ अच्छा सोचा, किस्मत ने मुझे वहीं गिरा दिया। जैसे किसी ने जानबूझकर मेरे हाथों से सब कुछ छीन लिया। मुझे याद है मेरे बचपन, जब मैं दूसरों को देखता था, बच्चे हंसते थे, खेलते थे, उनके माता पिता उन्हें गोद में उठाते प्यार करते थे, और मैं बस किनारे खड़ा देखता रहता। मेरे पास वो प्यार नहीं था। मेरी माँ मुझे छोड़कर चली गई थी और पिताजी हमेशा अपने यहाँ दुख में डूबे रहते। मेरे हिस्से में बस अकेलापन आया। उस वक्त मैंने सीखा कि शायद खुशियाँ मेरे लिए बनी ही नहीं है। फिर जिंदगी में एक मोड़ आया जब लगा कि अब सब बदल जाएगा, सब कुछ मेरे जिंदगी में आए। तुम्हारे आने से लगा अब वो सारी खाली जगहें भर जाएगी जिन्हें किस्मत ने अधूरा छोड़ दिया था। तुम्हारी मुस्कान ने मुझे जीना सिखाया। तुम्हारी बातें मेरे जख्मों पर मरहम जैसी लगी, मगर किस्मत को शायद मंजूर नहीं था। जैसे ही मैंने खुशियों पर भरोसा करना शुरू किया, मुझसे छीन गई। तुम मुझे छोड़कर चले गए और मैं फिर वहीं लौट आया जहां से शुरू हुआ था। अंधेरे, तन्हाई और अंधेरापन में हर इंसान सपने देखता है। मैंने भी देखे थे। मैंने भी सोचा था कि एक दिन सब ठीक होगा, मेरे पास भी घर होगा, अपनों का साथ होगा, मेरे भी पहचान होगी। मगर सब जब मैंने आंखें बंद की और कोई सपना देखा, अगली सुबह वो सपना टूटा हुआ मिला। खाली हालात ने तो खाली लोग ने, और कभी मेरी किस्मत में खुशियाँ और सपने आते जरूर है, मगर हवा का झोंका सब उड़ा ले जाता है। और वो झोंका कोई और नहीं, मेरी किस्मत होती है। और मेरी हंसी सिर्फ दिखावा है, मेरे चेहरे की मुस्कान सिर्फ दुनिया के लिए है। अंदर से मैं रोज मरता हूँ। हर सांस में दर्द है, खामोशी मेरी चीख छुपी है। मैं बाहर से जितना भी मजबूत दिखूं, अंदर से मैं बिखरा हुआ। लोग कहते हैं कि वक्त हर जख्म को भर देता है, लेकिन मेरे जख्म वक्त के साथ और गहरे हो जाते हैं, क्योंकि मेरे पास कोई नहीं है जो मेरी आंखों से गिरते आंसुओं को पोंछ सके। कभी कभी सोचता हूं, क्या मैंने इतना बड़ा गुनाह किया था कि मुझे खुशियां का हक नहीं मिला? क्या इतना भी बुरा था मैं कि हर बार मेरे जिंदगी से अच्छा छीन लिया गया? किस्मत ने मुझे हर बार अधूरा छोड़ दिया, कभी रिश्तों में, कभी सपनों में, कभी अपनेपन में। आज भी जब रात गहरी होती है और सब सो जाते हैं, तो मैं अकेला बैठकर तुम्हें याद करता हूँ। तुम्हारे बिना सब अधूरा है। मेरे कमरे की दीवार जानती है कि मैंने कितनी बार तुम्हारा नाम रो रो कर पुकारा है, मगर अब आवाज भी सिर्फ मेरे कानों तक लौट कर आ जाती है। शायद मेरी किस्मत में सिर्फ इंतजार लिखा है। इंतजार उस खुशी का जो कभी आएगी ही नहीं, इंतजार उस सपने का जो कभी पूरा होगा ही नहीं, और इंतजार उस इंसान का जो कभी लौट कर आएगा ही नहीं। मेरी जिंदगी अब बस अधूरे सपनों की, टूटे रिश्तों की कहानी है। लोग मुझे देखकर कहते हैं इंसान बहुत मजबूत है, मगर सच तो यह है कि मैं रोज थोड़ा थोड़ा मरता हूँ। खुशी और सपने मेरे दरवाजे तक आते हैं, मगर किस्मत का झोंका उन्हें छीन ले जाता है।
और मैं फिर से अकेला, फिर से अधूरा, फिर से बिखर जाता हूं। दर्द कितने हैं बता नहीं सकते, जख्म कितने हैं दिखा नहीं सकते। आंखों से समझ सको तो समझ लो, आंसू गिरे कितने हैं दिखा नहीं सकते। कभी कभी जिंदगी में ऐसा जख्म मिले जो दिखाई नहीं देते और वही सबसे गहरे होते हैं। दर्द कितना है ये कोई पूछ भी ले तो जुबान पर लफ्ज भी नहीं आते, क्योंकि ये दर्द सिर्फ महसूस किया जा सकता है, देखा नहीं जा सकता है। वो शख्स जिसे अपना सब कुछ मान लिया था, वही शख्स एक दिन पराया हो जाएगा। ये किसने सोचा था? उसने जब पहली बार हाथ थामा था तो यकीन दिलाया था कि कभी छोड़कर नहीं जाऊंगी, मगर वक्त ने साबित कर दिया कि लोग सिर्फ वादे करते हैं, निभाते नहीं। आज हालात ये है कि जख्म कितने हैं ये किसी को दिखा नहीं सकते। हंसी ओढ़ ली है चेहरे पर ताकि दुनिया को लगे कि सब ठीक है, मगर सच्चाई ये है कि रातों को नींद टूट टूट कर आती है, तकिए तक भीग जाते हैं आंसू से, और फिर भी सुबह उठकर वही नकली मुस्कान लगा लेनी पड़ती है। आंखों से समझ सको तो समझ लो, क्योंकि जुबान से कह पाना मुमकिन नहीं है। क्योंकि कैसे बताएं कि कितने आंसू गिरे हैं, कोई कैसे गिने कि कितनी बार दिल टूटा है। वो तो बस गिरते गए, बहते गए, और दिल हल्का होने के बजाय और भी भारी होता चला गया। लोग कहते हैं वक्त हर दर्द भर देता है, मगर कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो वक्त के साथ और गहरे होते जाते हैं, और यादें और लंबे होते जाते हैं। सब कुछ दिल पर बार बार चोट करते रहते हैं। हर बार लगता है कि अब संभल जाएंगे, मगर जब भी उसकी याद आती है तो जब सब बिखर जाता है। दर्द सिर्फ इस बात का नहीं कि वो चली गई है, दर्द इस बात का है कि उसने वो सब तोड़ दिया जिस पर भरोसा था। भरोसा प्यार पर, भरोसा रिश्तों पर, भरोसा इस बात पर कि कोई हमेशा अपना रहेगा। आप किससे कह भी नहीं सकते, क्योंकि लोग बस हंसकर बोल देंगे भूल जाओ उसे, मगर कोई कैसे समझाएगा? जिसे दिल से चाहा उसे भूल पाना आसान नहीं होता है। दिल जो आज भी उसी के लिए धड़कता है, दुआओं भी उसी के लिए निकलती है, और आंसू भी उसी के लिए गिरते हैं। कभी कभी लगता है शायद गलती अपनी ही, शायद उम्मीदें ज्यादा कर ली, शायद भरोसा गलत इंसान पर कर लिया। मगर फिर दिल कहता है मोहब्बत कभी गलती नहीं हो सकती है, गलती तो छोड़ जाने वाले की होती है। अब हालात ये है कि हंसी भी बनावटी लगती है और खामोशी भी बोझिल। दिल चाहे जितना भी रोले मगर वो सुकून नहीं आता। हर दिन एक जैसा लगता है, खाली, अधूरा और बोझिल। लोग पूछते हैं तुम्हें क्या हुआ है, मगर जवाब देना आसान नहीं। कैसे बताए दिल टूटा है, कैसे बताए कि जख्म गहरे हैं। बस मुस्कुरा कर टाल देना पड़ता है। सच तो यह है कि इस दर्द का कोई इलाज नहीं, क्योंकि यह दर्द दवा से नहीं, उस इंसान से जुड़ा है जो अभी लौट कर नहीं आएगा। आज भी जब अकेलापन में बैठता हूं तो उसकी हंसी घुसती है कानों में, उसकी बातें याद आती है, आंखें भर आती है, मगर किसी के सामने रो भी नहीं सकते। बस भीतर भीतर टूटते रहते हैं। कभी सोचा था जिंदगी खूबसूरत होगी, साथ में सपने पूरे करेंगे, मगर हकीकत है कि सपने टूट गए और वो जिंदगी बस एक बोझ बन गई। ये कहानी किसी एक की नहीं है, ये दर्द हर उस इंसान का है जिसने दिल से किसी को चाहा, बदले में टूट कर रह गया। दर्द कितना है बता नहीं सकते, जख्म कितने हैं दिखा नहीं सकते,
आंखों से समझ सको तो समझ लो, आंसू कितने गिरे हैं गिना नहीं। नाराज क्यों होती हो? चले जाएंगे यार तुमसे बहुत दूर, जहां टूटे हुए दिल को कोई उठाना भी पसंद नहीं करता। कभी सोचा भी नहीं था कि ये लाइन मैं खुद के लिए बोलूंगा। तुमसे मिलने के बाद तो यही लगता है कि अब जिंदगी पूरी हो गई है। वो बातें, वो हंसी, वो लम्हे, सब कुछ जैसे मेरे लिए ही बना था। तुमसे बात करने का एक एक पल मेरे लिए किसी दवा जैसा था। लेकिन पता है, जब तुम नाराज होती हो तब मेरे अंदर सब कुछ टूट जाता है। तुम्हारी खामोशी मुझे अंदर तक खा जाती है। मैं कोशिश करता हूं हंसकर सब संभालने की, मजाक करने की, लेकिन सच तो हंसी के पीछे बहुत गहरा दर्द छुपा है। तुम्हें लगता होगा मैं तुम्हें तंग करता हूं, बार बार मैसेज करता हूं, बार बार पूछता हूं क्या हुआ। लेकिन तुम्हें क्या पता वो बेचैनी कैसी होती है जब अपना सबसे प्यारा इंसान अचानक खामोश हो जाए। तुम कहती हो मैं परेशान करता हूं, लेकिन मेरा दिल जो बस तुम्हारी फिक्र में धड़कता है। तुम कहती हो मैं चुप क्यों नहीं रहता, पर मैं चुप रहूं तो मेरी सांसें भी बोझ लगने लगती है। मैं जानता हूं शायद अब तुम्हें मेरी मौजूदगी भारी लगती है, शायद मेरी बातें तुम्हें थका देती है, शायद मेरी उम्मीदें तुम्हारे लिए बोझ बन चुकी है। लेकिन यार, दिल को कैसे समझाओ, तुम्हें खोने का डर हर रोज मुझे तोड़ देता है। तुम्हें लेट रिप्लाई मुझे घंटों सोचने पर मजबूर कर देता है कि क्या तुम मुझसे सच में बोर हो चुकी हो। मैं मानता हूं मैं परफेक्ट नहीं हूं, कभी कभी बेवजह रूठ जाता हूं, कभी कभी बेवजह शक कर लेता हूं, कभी कभी बेवजह तुम्हें तंग कर देता हूं। लेकिन इन सब के पीछे एक ही वजह है, तुम्हें मेरे लिए बहुत मायने रखती है। और अगर आज भी तुम नाराज हो तो ठीक है, मैं चला जाऊंगा बहुत दूर, वहां जहां टूटे हुए दिल का कोई उठाना भी पसंद नहीं करता है, जहां कोई मेरी बेचैनी नहीं देखेगा, जहां कोई मेरी आंखों का दर्द नहीं पड़ेगा। मैं वहां रहूंगा चुपचाप, तुम्हारी यादों के साथ, तुम्हारी हंसी की गूंज के साथ, तुम्हारी बातों की खुशबू के साथ। तुम्हारे बिना जीना बहुत मुश्किल होगा, पर शायद यही सही है, क्योंकि जब मेरी मौजूदगी तुम्हारे बोझ लगे तब मेरे दूर चले जाना ही तुम्हारी राहत बन जा सकता है। लेकिन एक बात याद रखना, मैं चला जाऊंगा पर अपने दिल से तुम्हें कभी नहीं निकाल पाऊंगा। तुम हमेशा वहीं रहोगी, मेरी धड़कन के बीच, मेरी हर सांस में, मेरे हर ख्वाब में। और शायद किसी रोज जब तुम्हें एहसास होगा कि कोई तुम्हें सच्चे दिल से चाहता था, तब एक मैं बहुत दूर चला जाऊंगा, वहां जहां से लौटकर कोई नहीं आता है। बहाने क्यों ढूंढते हो हमसे दूर जाने का? साफ साफ कह दो ना कि अब मन नहीं करता तुमसे बात करने का। कभी कभी रिश्ते खत्म नहीं होते, बस खामोशियां में उलझ जाती है। दिल में लाख बातें होती है, मगर जुबान पर सिर्फ चुप्पी रह जाती है। तुमसे जुड़े हर लम्हे मेरे लिए किसी खजाने से कम नहीं। तुम्हारी हर हंसी, हर बात और छोटा सा मैसेज मेरी दिन को रोशन कर देता है। पहले जब तुमसे बात होती थी तो लगता था जैसे दुनिया रुक गई, मगर अब वही बातें बोझ जैसे लगती है। शायद इसी वजह से तुमने बहाने ढूंढने शुरू कर दिए। कभी कहती हो थोड़ा बिजी हूं, कभी कहती हो नेट स्लो है, कभी कहती हो थक गया हूं, बाद में बात करूं। और मैं हर बार तुम्हारे बहाने को सच मान लेता हूं, क्योंकि मुझे भरोसा था तुम पर। मुझे लगता था कि तुम सच में व्यस्त होगी, मगर धीरे धीरे समझ आने लगा ये सब बहाने नहीं, दूरी बनाने का तरीका है। अब तुमसे बात करने के लिए मैं 100 बार सोचता हूं। डर लगता है कहीं तुम फिर से कोई नया बहाना ना बना दो। पहले तुम
खुद मैसेज करती थी, अब तुम्हारे मेरे लिए रिप्लाई का भी इंतजार नहीं कर। पहले तुम कहती थी तुमसे बात किए बिना चैन नहीं आता, अब तुम्हें हफ्तों बात करने से भी फर्क नहीं पड़ता। और मैं आज भी वहीं खड़ा हूं तुम्हारे एक इंतजार के लिए। सच कहूं तो सबसे ज्यादा तकलीफ उस वक्त होती है जब तुम झूठी मुस्कान के साथ कहती हो, नहीं ऐसे कुछ नहीं है, बस थोड़ा बिजी हूं। क्योंकि मुझे सब दिखता है, सब समझ आता है। तुम्हारी आंखों में वो चमक नहीं रही जो पहले हुआ करती थी, तुम्हारे आवाज में वो अपनापन नहीं है जो पहले हर लफ्ज में झलकता था। अगर दिल से चाहो तो साफ साफ कह दो ना कि अब मन नहीं करता मुझसे बात करने का, कह दो ना कि मेरी जरूरत नहीं रही। तुम कह दो ना हम मेरी जगह किसी और ले ली है, कम से कम मेरे दिल को सुकून तो मिलेगा कि हाँ तुमने सच कह दिया। क्योंकि ये रोज रोज के बहाने खामोशियां ये किसी को भी तोड़ देती है। तुम्हें पता है रात को सोने से पहले मैं भी तुम्हारे चैट खोलकर देखता हूं। जहां हमारी घंटों लंबी बातें होती थी वहां बस हाय ओके सीन जैसे ठंडे शब्द हैं। पहले जहां हर मैसेज से प्यार झलकता था अब वहां सिर्फ कुछ नहीं है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि वो इंसान जो मेरी धड़कनों से खेलती थी, वो इंसान जो कहती थी तुम मेरे सब कुछ हो, वही इंसान मुझे छोड़ने के लिए बहाने ढूंढने लगी। शायद यही मोहब्बत की सबसे बड़ी सच्चाई है, जिसे हम अपनी जान समझते हैं वही एक दिन हमें पराया बना दी। और मैं जानता हूं जिस दिन तुम सच में दूर चली जाओगी ना, उस दिन मैं टूट जाऊंगा। मगर कम से कम मुझे इस इंतजार से आजादी मिल जाएगी। कम से कम मुझे रोज रोज से ये सुनने की जरूरत नहीं होगी कि बात बाद में करेंगे। बस एक गुजारिश है तुझसे, अगर हम मन नहीं करता मुझसे बात करने का तो बहाने मत बनाओ, साफ साफ कह दो। क्योंकि सच्चाई चाहे जितनी भी दर्दनाक क्यों ना हो, वो इन झूठ के बहानों से भी ज्यादा सुकून देती है। कहते हैं ना जिंदगी में सबसे बड़ा दर्द तब मिलता है जब सामने वाला आपको छोड़कर नहीं जाता, बल्कि आपकी जिंदगी में रहकर भी आपको अकेला कर देता है। मेरे साथ भी यही हुआ है। वो मेरे जिंदगी में आई जैसे अंधेरे कमरे में अचानक रोशनी भर जाती है, जैसे बरसों से प्यासा इंसान पहले बूंद बारिश देख ले। मैं खुद को खुशनसीब मान बैठा कि अब जिंदगी का हर खालीपन भर जाएगा। वो बहुत कुछ कहती थी, बस उसकी आंखों में देख लेता, उसकी मुस्कान मेरे सामने दर्द मिट जाता। मगर शायद मुझे नहीं पता था कि जिसकी खामोशी मुझे सुकून देती है वही खामोशी एक दिन मुझे तोड़ कर रख देगी। शुरुआत में सब खूबसूरत था, बातें, हंसी, मजाक, वक्त बिताना, सब कुछ। मैं इतना खो गया कि मुझे और कुछ चाहिए ही नहीं था। मगर वक्त के साथ उसकी बातें कम होने लगी। पहले दिन भर में 100 बार बात करने वाला इंसान अचानक खामोश रहने लगा। मैसेज कम और की बस खामोशी हो गई। शुरुआत में मैं सोचा शायद बिजी होगी, लेकिन धीरे धीरे वो खामोशी मेरे लिए सवाल बन गई। हर रात मैं सोने से पहले सोचता क्या मैं वो कोई गलती की है, क्या मैं अब उसके लिए मायने नहीं रखता। उसकी खामोशी सबसे बड़ा जख्म थी, क्योंकि शब्दों से मिले ताने समझ में आते हैं, पर खामोशी उसमें तो 1000 सवाल छुपे रहते हैं। एक दिन मैंने हिम्मत करके पूछ लिया, क्यों बदल गई, क्यों खामोश हो गई? अगर प्यार नहीं रहा तो कह दो ना, मगर यूं खामोश मत रहो। वो चुप रही, सिर्फ चुप, और वही चुपी मुझे तोड़ गई। मैं इंतजार करता रहा कि शायद कल बोलेगी,
शायद कल बात कर लेगी। क्या हुआ मगर हर रोज वही खामोशी, और मैं उस खामोशी को समझने की कोशिश में खुद को खोता चला गया। धीरे धीरे मेरी दुनिया उसी पर टिक गई। और फिर एक दिन उसने बिना कुछ कहे, बिना कोई वजह बताए मुझे अधूरा छोड़ दिया। मैंने सब कुछ गंवा दिया उसके पाने के लिए, अपनी खुशियां, अपने सपने, यहां तक कि खुद से भी दूर हो गया और उसके लिए इतना कुछ छोड़ दिया। वही मुझे बेसहारा छोड़ दिया। आज भी जब मैं आईने में देखता हूं तो सवाल करता हूं, क्या गलती थी मेरी? क्या प्यार इतना ही कमजोर था कि खामोशी ने सब खत्म कर दिया? लोग कहते हैं वक्त घाव भर देता है, मगर सच है कि उसकी खामोशी अब भी मेरी रूह का चीरती है। जख्म आज भी वही है, बस उन्हें छुपाना सीख गया हूं। अब भीड़ में हंसता हूं मगर अंदर से बिल्कुल खाली हूं। अब किसी से उम्मीद नहीं रखता, क्योंकि जिसे पाने के लिए सब कुछ गंवा दिया, उसी ने सिखा दिया कि प्यार सिर्फ लफ्जों से नहीं टूटता, कई बार खामोशियां ही खत्म कर देती। तू मेरी जिंदगी से चली गई मगर मेरे दिल से नहीं। तेरे जाने के बाद भी मैं हर दिन तुझसे मिलने की उम्मीद लेकर जीता हूँ। कहते हैं मोहब्बत इंसान को पूरा कर देती है, मगर तेरी मोहब्बत ने मुझे तोड़ कर रख दिया। मैं जिंदा हूँ मगर सांसें सिर्फ तेरा मातम मनहती। कभी हंसता हूँ तो आंसू निकल आते हैं, कभी रोता हूँ तो दर्द हद के बढ़ जाता है। तेरे बिना मेरे हर पल अधूरा है, तेरे धड़कन बिना दिल, जैसे रूह बिना जिस्म। मैंने तुझे भूलने की बहुत कोशिश की, किताबों में डूबकर, काम में खोया, पर हर पन्ने पर तेरी याद लिखी थी, हर काम में तेरी परछाई थी। लोग कहते हैं छोड़ दे उसे जो तेरी नहीं है। काश दिल से बातें सुनाना इतना आसान होता। तू मेरी नहीं, ये सच है मैं जानता हूं, मगर मेरा दिल आज भी सिर्फ तेरे नाम से पुकारता है। तेरे बिना ये रातें मौत से भी लंबी लगती है। तू थी तो अंधेरे में भी रोशन थे, आज उजालों में भी घना अंधेरा है। तेरे जाने के बाद मेरी हंसी मर गई, मेरे ख्वाब टूट गए, मेरी उम्मीदें मिट गई। अब तो मैं बस यादों का कैदी बनकर रह गया हूं। तू मेरी थी भी या नहीं, ये सवाल अब भी मेरा दिल चीरता है। अगर मेरी थी तो क्यों छोड़ गई? अगर मेरी नहीं थी तो इतना बता दे, क्यों नहीं गई जो आज मेरे दिल को इतना दर्द हो रहा है। तू मेरी किस्मत से मिट चुकी है, पर मेरी रगों में बहते खून से नहीं। अब तो मेरी हर सांस तेरे नाम की सजा बन चुकी है। गमे नहीं है कि तुम चली गई, गमे है कि मेरी चाहत में रहकर भी बेनी ना हो सकी। तस्वीरें मिटा दी मैंने, लेकिन आंखों में तुम्हारी झलक अभी बाकी है। खत्म कर दिए सारे चैट से, लेकिन दिल में तुम्हारे अल्फाज अभी जिंदा है। हर कोना, हर दीवार, हर सन्नाटा मुझे तेरी कमी का एहसास कराता है। तू नहीं है पर तेरी यादें हर वक्त मुझे रुलाती है। कभी सोचा था मोहब्बत आसान होगी, पर सच ये है मोहब्बत मौत से भी ज्यादा मुश्किल है। मौत में तो एक बार जान जाती है, मगर मोहब्बत में तो रोज रोज इंसान मरता है। तू चली गई और मैं जिंदा लाश बन के रह गया। चलता हूं, बोलता हूं, मुस्कुराता हूं, पर भीतर से हर लम्हा टूटता है। कभी तेरे बिना जीने की कोशिश करता हूं तो लगता है जैसे सांसें मेरे गला घोंट रही हो। कभी तेरी याद से भागने की कोशिश करता हूं तो लगता है कि परछाई मेरा पीछा कर रही है। तू मेरी थी भी या नहीं, ये सवाल आज भी मेरे दिल को जला रहा है।
अगर मेरी थी तो क्यों छोड़ गई, अगर मेरी नहीं तो इतना प्यार क्यों दिया। लोग कहते हैं वक्त हर जख्म को भर देता, पर मेरे जख्म वक्त के साथ और गहरे होते जा रहे हैं। जितना वक्त गुजरता उतनी ही तेरी बातें बढ़ती जाती है। अब तो हाल ये है कि तेरी तस्वीर भी देखूं तो रो पड़ता हूं, और तस्वीर ना देखूं तो तड़प टूटता हूं। तू मेरी जिंदगी से जा चुकी है, मगर मेरी धड़कनों से आज तक नहीं गई। तू मेरी मोहब्बत से दूर हो चुकी है, मगर मेरी रूह से आज तक नहीं गई। तू मेरी तकदीर से मिट चुकी है, मगर मेरी यादों से, मेरी सांसों से, मेरी खामोशियों में आज भी जिंदा है, और शायद हमेशा रहेगी। बात नहीं करनी है तो मना कर दो ना। ऐसे लेट रिप्लाई देने का क्या मतलब है। तुम मेरे लिए इतनी स्पेशल हो कि तुमसे बात ना हो तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। सोचता हूं कि तुम मेरे लिए आलसी हो, वो तुम्हारे एक हेलो लिखने से है। अगर तुम्हारी उंगलियां को कष्ट होता है तो वहां किसी के चेहरे पर स्माइल भी आ सकती है। कोई वहां पूरी शिद्दत से तुम्हारे रिप्लाई का वेट कर रहा है और तुम्हें कोई मतलब ही नहीं है। हाँ, कभी गुस्सा आता है मुझे तुम्हारे ऊपर, मगर फिर पिघल जाते हैं तुम्हारी डीपी देख करके। कभी कभी न लगता है जैसे मैं किसी के लिए जरूरी ही ना हूं। मैं हर पल उसके इंतजार में बैठा रहता हूं, फोन हाथ में पकड़े, स्क्रीन बार बार ऑन करता हूं कि शायद इस बार उसका रिप्लाई आया हो, मगर हर बार वही सन्नाटा, हर बार वही खाली नोटिफिकेशन। उसके लिए शायद मेरी बातें, मेरी फीलिंग सब बेईमान है, मगर मेरे लिए तो उसका एक हेलो भी दुनिया की सबसे बड़ी खुशी होती है। उसकी एक स्माइल मेरे लिए सारी थकान मिटा देती है। जानती हो, जब तुम लेट रिप्लाई करती हो ना तो लगता है जैसे तुम मुझे अनदेखा कर रही हो, जैसे मैं तुम्हारे लिए बस एक ऑप्शन हूं, एक ऐसा इंसान जिसका होना या ना होना तुम्हारे लाइफ में कोई मायने ही नहीं रखता है। मगर मैं तो हर लम्हा सिर्फ तुम्हारे बारे में सोचता हूं, तुम्हारे रिप्लाई का इंतजार करता हूं, जैसे कोई बच्चा अपनी माँ का इंतजार करता है, जैसे कोई कैदी आजादी का सपना देखता है। कभी कभी गुस्सा भी आता है मुझको, सोचता हूं क्यों कर रहा हूं मैं ये सब, क्यों हर पल उसके लिए तड़प रहा हूं जो मुझे पलट कर दो शब्द भी नहीं दे सकती, क्यों हर रोज खुद को तोड़ रहा हूं उसके लिए जो मेरी परवाह तक नहीं करती। मगर फिर जब तुम्हारी डीपी देखता हूं तो गुस्सा एक पल में ही पिघल जाता है। तुम्हारी मुस्कुराहट, तुम्हारी आंखें, सब कुछ मेरे गुस्से को बहा ले जाती है, और फिर मैं खुद से ही कहता हूं चलो आज भी माफ कर देता हूं, शायद अगली बार मुझे इग्नोर न करेगी। पर सच कहूं तो इंतजार बहुत दर्द देता है, बेबसी, तन्हाई बहुत खा जाती है। कभी लगता है तुम्हें बता दूं कि कितना टूट चुका हूं अंदर से, कभी लगता है चीख कर कह दूं कि कोई नहीं समझाती तू। तुम्हारी एक रिप्लाई से मेरी पूरी दुनिया रोशन हो जाती है, तुम्हारी एक हेलो से मेरी जिंदगी आसान हो जाती है। लेकिन फिर सोचता हूं शायद कहना भी बेकार है, क्योंकि अगर तुम्हें मेरी चुप्पी नहीं समझ आती तो मेरी बातों का भी क्या समझोगी। हर रोज खुद से वादा करता हूं बस अब हो नहीं, अब उसका इंतजार नहीं करूंगा, अब उसकी याद में रात भर नहीं जगूंगा। मगर अगले ही पल दिल कहता है एक आखिरी बार, शायद इस बार रिप्लाई कर दे, शायद इस बार मुझे अपना समझ ले। और इसकी उम्मीद पर जी रहा हूं, इसी उम्मीद पर हर दिन फोन हाथ में पकड़े रहता हूं। कभी ऑनलाइन देखकर सोचता हूं अभी टाइप करेगी, मगर कुछ भी नहीं होता।
बस स्क्रीन फिर से डार्क हो जाती है और मेरा दिल और भी भर जाता है। तुम्हें क्या पता किसी के लिए स्पेशल होना कैसा लगता है? तुम्हें क्या पता किसी की पूरी दुनिया सिर्फ तुम हो और तुम्हें खोने का कितना डरता हूं? तुम्हें क्या पता एक इंसान तुम्हारे लिए अपने सारे गुस्से, सारी शिकायतें भूल सकता है सिर्फ तुम्हारी मुस्कुराहट देखकर। तुम्हें तो बस इतना पता है कि तुम्हारा रिप्लाई लेट कर देना, तुम्हारा अनदेखा कर देना मेरे जैसे किसी को धीरे धीरे मार रहा है। शायद मैं अब भी तुम्हारे लिए जरूरी नहीं हूं, मगर तुम अब भी मेरे लिए सब कुछ हो और शायद हमेशा रहोगी।